हाय, गुड मॉर्निंग। हम गौरव टाइपिंग सेंटर शाहगंज प्रोफेसर कॉलोनी। यहाँ पे अभी देखिए टाइपिंग जो टेस्ट स्टार्ट होने वाली है सिविल कोड का और सीआईएसएफ का और बिहार एसएससी इंटरमीडिएट लेवल का। यहाँ पे देखिए स्पीड जो हर एग्जाम में स्पीड जो मांगता है, इंग्लिश में 35 और हिंदी में 30। जो ये सब एग्जाम का भी टेस्ट यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। यहाँ पे आपको कम से कम टाइपिंग टेस्ट में 40 वर्ड पर मिनट होना चाहिए इंग्लिश में, और हिंदी में 35 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। तो कम से कम हम लोग को प्रैक्टिस करना है 35 वर्ड पर मिनट के लिए 150 घंटा। 150 घंटा हम लोग टाइपिंग टेस्ट मारेंगे, तब मेरा 35 का स्पीड जा पाएगा। तो आज के डेट में कोई भी एग्जाम जनरली 35 मांगता है और हिंदी में 30 मांगता है। अभी देखिए सिविल कोड, बिहार में जो सिविल कोड का वैकेंसी जो दिया था पिछले साल 2022 में, उसका जो एग्जाम हो गया है उसका आपको रिजल्ट आएगा, स्पीड वगैरह, फिर टाइपिंग का टेस्ट होगा। वहाँ आपको इंग्लिश में 40 का स्पीड है और हिंदी में 30 का स्पीड है। वहाँ आपको प्रैक्टिस के लिए कम से कम आपको चाहिए 45 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में, और हिंदी में आपको 40 वर्ड पर मिनट, तब आप कंप्लीट आराम से कर लीजिएगा। तो इसके लिए आप लोग भी जितना जल्दी टेस्ट ज्वाइन कर लें सभी लोग, और अपना रिजल्ट 100% सुनिश्चित करें। और अभी अभी देखिए टेस्ट का जो फी जो रखा जाएगा, नॉर्मल फी रखा जाएगा, स्टार्टिंग किया जा रहा है। इसके बाद आपको फिर टेस्ट का फी आगे समय के अनुसार बढ़ाया जाएगा। और आप लोग अब ध्यान दीजिएगा कि बिहार एसएससी के लिए जितने भी स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं, अभी से अपना 1 घंटा समय टाइपिंग पर भी निकाल के रखिए, ताकि ज़्यादा वेस्ट रहेगा। क्योंकि एग्जाम होने के बाद थोड़ा प्रेशर हो जाता है, उस टाइम में कई देर थोड़ा सा गड़बड़ा जाते हैं। अभी से आपके पास बहुत समय है, 1 घंटा यदि आप समय देते हैं तो आपका बिहार एसएससी टाइपिंग बहुत बढ़िया से निकल जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों।